हेलो गाइस, तो वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो अपन आज जा रहे हैं कि मतलब फ़ोटो शूट के लिए जा रहे हैं। अपनी ड्रीम बाइक है GT 650। तो वो अपना एक दोस्त है तो वो लेके आ रहा है कोटा से, लक्ष्य चौहान। मतलब रहता तो बूंदी में घर के पास ही। तो वो ये अपना दोस्त क्या छोटा भाई ऐसा ही है। तो बस अपन चल रहे हैं बड़ा शूट के लिए। तो आपको बताता हूँ मैं सब कुछ, उसमें क्या होता है क्या नहीं होता, सब कुछ जो भी है। तो चलते हैं, उसको चलाते हैं। फर्स्ट बार चलाता हूँ, मैं देखा कैसी लगती है, क्या है, क्या एक्सपीरियंस है, मैं बताता हूँ आपको पूरा टोटल डिटेल में। तो बने रहना, चलते हैं फिर। तो गाइस फाइनली अपनी GT आएगी। देखो ये अपना भाई चला रहा है इसको। भाई इतने तगड़े रिएक्शन इसके ये इस तो बॉस अपनी GT आएगी तो उसका रिएक्शन देखो। कितने बच्चे छोटे फोटो खिंचा रहे बढ़िया। ये रही, तो ये फोटो शूट चल रहा है बढ़िया। बस अपन ये फोटो शूट कराएंगे फिर चलते आगे। ये भाई इसका रिएक्शन देख के हमारे पीछे पीछे आया, बस फोटो खिंचाने वही क्या था। नवल सागर फोटो शूट करने। ये रही अपनी GT बॉस, ये रहा अपना सामान शूट का पूरा। तो अपना शूट हो गया कंप्लीट, हो गया शूट। चल ही रहा है शूट तो। कैसी लगी चला गया? इसको चलाने के बाद वो बच्ची लग रही है भाई मेरी गाड़ी बच्ची लग रही है उसके आगे। देखो क्या बोलूंगी भाई, क्या तो बॉस अपन शूट कर रहे थे बढ़िया। तो बहुत तेज बारिश आ गई तो हम यहाँ पे छुपे हैं टनल में। ये चल रहा है शूट इनका भी भाई। इतनी तेज बारिश है जिसकी हद नहीं है भाई। बताता हूँ मैं आपको सब कुछ। ये देखो ये अपना फोटोग्राफर। तो भाई ये बंदा देखो, इतनी गाड़ी भगाने इसकी हद नहीं है। देखो फिर चुन लगी इसके भाई, इसके हाथ में गाड़ी देना ही नहीं। अगर गाड़ी हो तो इसके हाथ में देनी नहीं। अभी हम दोनों को देखो यहाँ से गाड़ी चला रहे हैं, तो वो हमारी गाड़ी को चीड़ा रहा है भाई। क्या गाड़ी है, मैं सोच रहा था भाई इतनी पावरफुल है। 3.5 का इंजन है भाई। क्या इसमें चलती और क्या भगती है मुझे बताओ। अपना शूट रात को कंप्लीट हो चुका था। कल बॉस तो मैंने ब्लॉग डाला नहीं अभी, बस अभी एडिट किया है, अब डालूंगा। तो बॉस भाई क्या गाड़ी थी GT 650 का इंजन भाई। क्या इतनी स्मूथ चलती है पूछो मत भाई ड्रीम बाइक है पूछो मत भाई। क्या चलाई है और क्या तगड़े तगड़े शॉट्स लिए, रील के लिए, सबके लिए बढ़िया पिक भी खींची बढ़िया स्मूथ भाई। 140-150 ऐसे जाती स्मूथ बिल्कुल भाई। मतलब उसको चलाने के बाद मेरी गाड़ी बिल्कुल छोटी लग रही थी भाई। क्या बच्ची चला रहा हूँ क्या नहीं, इतनी स्मूथ चलाई है वो मैंने फुल पूछो मत भाई। उसमें इसकी वॉइस भाई एक नंबर, जैसे मशीन गन चलती है ना PUBG में से, बिल्कुल भाई प्रॉपरली वैसे। और क्या बताऊँ भाई, क्या एक्सपीरियंस का भाई, मज़ा आ गया भाई। लाइफ में भाई एक ना एक दिन लेनी है बाइक, तो कोई ना सपना है उसको ज़रूर पूरा करेंगे, बहुत जल्द लेंगे उसको। तब तक के लिए बाय एंड लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट ब्लॉग में, बाय। है भी तो इसका सबसे डिमांडिंग कलर।